अस्सलाम वालेकुम। 18 डाउन मिलत एक्सप्रेस तकरीबन 15 मिनट लेट, 15 से 20 मिनट लेट मलकवाल रेलवे स्टेशन की तरफ आते हुए क्रॉस दिया मंडी बालदीन और मलकवाल के दरमियान दो ट्रेनों को, 135 अप जनाब एक्सप्रेस को और 11 अप हज़ारा एक्सप्रेस को क्रॉस देने के बाद तकरीबन 20 से 25 मिनट लेट मलकवाल जंक्शन रेलवे स्टेशन की तरफ आते हुए और 18 डाउन को लीड कर रहा है आज 80-83 HBU-20 80-83 के साथ एक्सटेंशन 1 रश इसमें भी है।